दोस्तों देख सकते हैं ये फ़ोन जो है हमारे पास, ये है सैमसंग का A13 फ़ोन। और दोस्तों इस फ़ोन में प्रॉब्लम है, आपको हम बता देते हैं। यहाँ पे जैसे ही इसमें हम बटन को, वॉइस वाले बटन को दबाते हैं तो यहाँ पे हेडफोन का आइकन शो करता है। यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे हेडफोन का आइकन शो करता है। और कई बार ये आइकन जैसे ही शो करता है तो आवाज़ भी आपकी ऑटोमेटिक जो पूरी चली जाती है। तो ऐसा नहीं है, इसमें आवाज़ नहीं जाती है लेकिन हेडफोन आइकन जो है शो करता है। तो ऐसी कंडीशन में होता क्या है कि आपके पास किसी का कॉल आता है तो उस समय पे आपको लाउड स्पीकर खोल के ही बात करनी होती है, ठीक है। या फिर आप किसी को कॉल कर रहे हैं तब भी आपको लाउड स्पीकर खोल के ही बात करना होगा, तभी आपसे बात हो पाएगी। तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, यही सबसे पहले तो हम आपको ये बता देते हैं कि ये प्रॉब्लम जब भी क्रिएट होती है तो ये प्रॉब्लम तभी क्रिएट होती है जब आपके फ़ोन में कहीं थोड़ा बहुत वाटर चला गया हो, यानी कि वाटर डैमेज हुआ हो, फ़ोन पानी जाने की वजह से ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और ये है हेडफोन का जैक। यहाँ पे अगर आपको क्लीनिंग कर सकते हैं तो कर सकते हैं, ज़्यादा बेटर रहेगा। क्लीनिंग करने से भी आपकी ये प्रॉब्लम जो वाटर चला जाता है तो क्लीनिंग करने से भी कई बार ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है। तो सबसे पहले हम स्टेप में इसकी क्लीनिंग ही करेंगे। तो क्लीनिंग करने के लिए हमको करना क्या है वो हम आपको थोड़ी सी देर में बता देते हैं। तो उसके लिए आपको लेना है थोड़ा सा कॉटन यानी कि रुई, जो कि हम देसी भाषा में बोलते हैं। इसको इस तरीके से आपको चिमटी या किसी वैसे टूल्स पे लिपेट लेना है और यहाँ पे आपको इस तरीके से इसमें क्लीनर जो है या फिर पेट्रोल आपके पास जो भी है वो यहाँ पे इसमें लगाना है। और ये बिल्कुल पतला पतला करके इस तरीके से इसको जो है इसमें लगा के देखना है और अंदर से इसकी क्लीनिंग करने का प्रयास करना है। और ऐसा नहीं कि फंस जाएगा, तो इसी चिमटी के माध्यम से हम इसको बाहर भी निकाल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है इस तरीके से। तो ये एक तरीका है। देखिए यहाँ पे ये गंदा हो गया, वापस निकला है। और अभी आप यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लीजिए सूखने का वेट करने के बाद आप एक बार वेट करने के बाद यहाँ पे एक बार इसको खोल लेना है। खोलने के बाद यहाँ पे आप एक बार चेक करिए, हेडफोन सैंपल अभी भी शो कर रहा है। अगर तो इस तरीके से एक बार करके देख लीजिए, कहीं कोई आपस में अटैचिंग हो रही हो तब भी आपकी ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो इस तरीके से आप करके देख लीजिए, ठीक है। अगर फिर भी नहीं होता तो फिर किस तरीके से आपको खोल के इसकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करना है, आपको एक एक चीज़ हम बता देते हैं। देखिए तो ये इस तरीके से तो फ़िलहाल में नहीं हो रहा है, या फिर हेडफोन जैक भी अगर आप लगाएंगे तब भी नहीं होगा ये, क्योंकि हमने क्लीनिंग भी कर ली है और यहाँ पे कहीं कोई अटैच हो रहा है तब भी हमने इससे करके देख लिया है, लेकिन ये नहीं हो रहा है, ठीक है। ये वही जैक अभी भी बन के जो है, वही सैंपल जो है हेडफोन का अभी भी बन के आ रहा है। तो ऐसी कंडीशन में हमें मोबाइल को जो है खोलना पड़ेगा। खोलने के बाद किस तरीके से सॉल्यूशन करना है वो भी हम आपको बताएंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें मोबाइल को जो है खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए सबसे पहले सिम ट्रे को बाहर निकाल देते हैं। सिम ट्रे को बाहर निकालने के बाद यहीं से इसको हम पकड़ेंगे सिम के पास से। तो कुछ इस तरीके से फ़ोन को खोल लेना है। खोलने के बाद आपको करना क्या है कि यहाँ पे इसके स्क्रू जल्दी से खोल देना है। तो ये खोल दिए हैं। स्क्रू खोलने के बाद आपको करना क्या है, इसको हम एक साइड कर देते हैं। और अभी आपको चेक करना है कि क्या वो प्रॉब्लम जो शो हो रही थी वो अभी भी शो हो रही है कि नहीं। तो देखिए जैसे कि तैसे वहीं वैसे के वैसे शो कर रहा है। हेडफोन
आइकन शो कर रहा है। तो इसका सॉल्यूशन करने के लिए देखिए, सबसे पहले तो आपको ये वाला पत्ता है, ये वाला फ्लैग केबल जो है रिमूव करके देखना है। रिमूव जैसे ही आप करके देखेंगे तो यहाँ पे आपको फिर से एक बार चेक करना है। सॉरी, पावर बटन दबा दिया था, वॉल्यूम वाला बटन दबाना था। तो देखिए, अब वो जैसे ही हमने ये वाला फ्लैक्स पत्ता रिमूव किया, आपकी ये जो प्रॉब्लम थी वो अब सॉल्व हो चुकी है। देखिए, अब नहीं शो कर रहा है इस तरीके से, तो अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए, अब ये कंफर्म हो गया कि ये प्रॉब्लम जो है ना इस वाले बोर्ड से है, इस वाले बोर्ड से। तो देखिए, इसका 2 सॉल्यूशन है, 3 सॉल्यूशन है, 3 सॉल्यूशन इस वाले बोर्ड को रिपेयर करने की। स्टेप बाय स्टेप हम आपको समझा रहे हैं। ये वाला बोर्ड आपको निकालना है अच्छे से। सबसे पहले तो क्लीनिंग कर देनी है। क्लीनिंग करने के बाद आपकी प्रॉब्लम जो है 99% जो है 95% सॉल्व हो जाती है क्लीनिंग मात्र से ही। इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो फिर आपको इस वाले जैक को, हेडफोन जैक को चेंज करके देख लेना है। इसके बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो इस वाले बोर्ड को आप परचेज करके दूसरा लगा दीजिए, आपकी 101% सॉल्व हो जाएगी प्रॉब्लम। आपको अगर ये नहीं मिलता है कहीं भी तो हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, और इसको ख़रीदने के लिए शॉपिंग वाले फीचर्स में इसको ऐड किया हुआ है। तो आप इस वाले बोर्ड को आप परचेज करके दूसरा नया सेट कर दीजिए, आपकी प्रॉब्लम 101% बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए हम इसको करेंगे क्या, इसको हम पहले निकाल के क्लीनिंग करेंगे और सॉल्यूशन करके देखते हैं। जब भी आप क्लीनिंग करें याद रहे, यहाँ पे माइक है, ये छोटा सा होल दिखाई दे रहा है, यहाँ पे लिक्विड ना जा पाए। अगर यहाँ पे लिक्विड चला गया तब भी आपकी ये प्रॉब्लम जो है माइक ख़राब हो जाएगा। अगर हेडफोन का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो माइक ख़राब हो जाएगा। तो माइक के अंदर लिक्विड ना जा पाए कोई भी, ये भी आपको याद रखना है। और क्लीनिंग करने के बाद इसको सुखा लीजिए आप। सुखाने के बाद एक बार इसको ट्राई करके देखिए। आपकी जो है 95% प्रॉब्लम तो क्लीनिंग से ही सॉल्व हो जाती है। तो अब हमने इस जैक को लगा दिया है। लगाने के बाद अभी हम इसको खोलते हैं और खोलने के बाद टेस्ट करते हैं कि क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई है कि नहीं। तो देखिए, क्लीनिंग हमने की है और हमारी प्रॉब्लम का जो है सॉल्यूशन हो गया है। ये वाला जैक जैसे कि तैसे ठीक ठाक लगा हुआ है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब वो प्रॉब्लम जो थी वो अब हमारी नहीं कर रही है। सो अब नॉर्मल मोड में आपका ये हेडफोन शो नहीं कर रहा है, अब वॉइस वाला फंक्शन जो है शो कर रहा है। तो अब हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो चुकी है। इस तरीके से आप अपनी सैमसंग A13 फ़ोन हो या सैमसंग का कोई भी फ़ोन हो टच वाला, सैमसंग A13, सैमसंग A12 और A14, A15 जो भी फ़ोन हो, आप इस तरीके से हेडफोन असेंबली की जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।